안녕하세요 여러분, वेलकम बैक टू माय मिनी हॉल वीडियो एंड इसमें मैं अनबॉक्स करने वाली हूँ दिस पैंट जो आप पिक्चर में देख रहे हैं। एंड ट्रस्ट मी, जैसी ये पैंट पिक्चर में दिख रही है वैसी ही मुझे रिसीव हुई थी। इट इज़ वेरी क्लासी, इट लुक्स वेरी नाइस। व्हेन जब आप इसको वेयर करेंगे आपको खुद ही पता चलेगा। इसका MRP था 1599 बट आई हैव गॉट इट ऑन अ हैवी डिस्काउंट 639 रुपीज़ में। आई हैव गॉट दिस पैंट। इट इज़ फ्रॉम ली कूपर ब्रांड एंड आप जानते ही हैं ली कूपर ब्रांड इज़ अ वेरी क्लासी ब्रांड। एंड ये बहुत ही अच्छी थी, इसकी क्वालिटी भी अच्छी थी एंड यू कैन सी इन द वीडियो एज वेल। सो या आई सी यू इन माई नेक्स्ट वीडियो। ऐसी ही प्यारी प्यारी छोटी छोटी अनबॉक्सिंग के लिए प्लीज़ डू लाइक एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। आई सी यू इन माई नेक्स्ट वीडियो एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।